गुड मॉर्निंग, आई एम अनिल अग्रवाल, फॉर्मर चीफ मैनेजर पंजाब नेशनल बैंक। सो फाइनली SBI PO नोटिफिकेशन इज आउट। वी विल बी पुटिंग वीडियोस ड्यूरिंग द वीक डिटेलिंग द नोटिफिकेशन एंड दैट्स व्हाई आई एडवाइज यू नॉट टू पुट एप्लीकेशन एटलीस्ट फॉर अ वीक बिकॉज इट इज़ अ यूजुअल थिंग। पीपल पुट द एप्लीकेशन इन हरी, देन दे कमिट द मिस्टेक and for rectification of mistake they have to put another application and pay fee again. So it is advisable, whatever are your questions, put in the comment column. I will be covering all the aspects of notification within a week, and after watching all these videos, put your application. So we are putting videos how you should prepare for this examination. Once in 3 days I am putting the video for SBI PO, then for IBPS PO and IBPS clerk. So three exams we are focusing simultaneously because all these three exams are expected to be held during this quarter by December 2021. So we will be putting focus on these exams. So today you will attempt 7th mock test of SBI PO 2021 series. I am happy that the mock test that I have suggested you is helping you a lot in identifying your weaknesses and showing improvement. Thousands of you are sending me screenshot telling how much improvement you have achieved by using this mock test. The candidates, those have not taken this mock test till today, they should take it today itself. Link is available in description. Click the link and then take SBI PO plan or 6 monthly plan or yearly plan, because in 6 monthly and yearly plan you get all the banking, insurance as well as SSC and railway mock test at a very reasonable price, that is 599 for a year. Sectional mock tests are also available at 200 rupees. Those are not having sectional mock test, they can subscribe for sectional mock test today. Those are having annual plan or half yearly plan but not sectional plan, they should apply today, because sectional plan will help you in thick and thin preparation of SBI PO, and these are being introduced on your demand. So you can take this because this is going to help you. Now after attempting this mock test, identify your weak areas, note down in the copy, make a perfect timetable. Now, how to make perfect timetable? This video is available at our Telegram channel. Telegram channel link is available in description, or you can type Anil Agarwal channel on Telegram. A channel with 27,400 members is genuine channel. You can join this channel and watch this video. There are various videos how you can improve reasoning, how you can improve English, how you can improve quant. All these videos are also available there, so you can watch those videos. And then there are some exercises available, so you can practice one exercise today from there besides the mock test. Then comes to current affair. For current affair, I have given you a very good source in SBI Junior Associate exam also. Number of questions were covered from this source, so click the link, you will land up on an app. Download the app and take 2021 plan. Apply coupon code AA03. You will have 10% off and access to good quality current affair. Now question is raised, for how many days we should cover the current affair? More you cover, better it is. Say your main examination is in December or in January, so at least you should cover from June or July. So the best way is first cover September, then cover August, then go to July, then go to June, and you should continue to cover the existing current affair also, that is October onwards. Then the lot of question comes from banking awareness. So lot of videos on banking awareness is available on this channel. I have provided all these links on our Telegram group. Then banking, financial and economic awareness. A playlist link is available in description. Watch 10 to 15 videos per day. The candidates, those want to prepare for interview also simultaneously,
The playlist of interview preparation video is also available in description, but that should only be used by the candidates those have earlier cleared SBI PO, pre-main both, but they failed only in interview. For them it will be useful, but those people, those are appearing for the first time or those have not cleared main till last time, they should only focus on written examination preparation. That is my advice. So God bless you all. अब यही बातें हम हिंदी में करेंगे. SBI PO का नोटिफिकेशन आ गया. पहले से ही हम लेके चल रहे थे कि तीन नोटिफिकेशन जरूर आएंगे, SBI PO, IBPS PO और IBPS क्लर्क. और इसीलिए इन तीनों एग्जाम्स की कैसे तैयारी करें ये हम निरंतर करते आ रहे हैं. तो इसी सीरीज को हम आगे बढ़ाएंगे. तीन दिन में एक वीडियो मैं डालूंगा SBI PO की, वो शेड्यूल आप तीन दिन तक फॉलो करेंगे. ऐसे ही तीन दिन में एक बार हम डालते हैं IBPS PO की और तीन दिन में एक दिन हम डालते हैं IBPS क्लर्क की. तो इस तरीके से हम तीनों एग्ज़ाम की साथ साथ तैयारी लेके चल रहे हैं. जिनको एक एग्ज़ाम पे फोकस करना है वो अकॉर्डिंगली शेड्यूल फॉलो करेंगे, जिनको दो पे करना है वो अकॉर्डिंगली फॉलो करेंगे, और जिनको तीनों पे करना है वो अकॉर्डिंगली फॉलो करेंगे. चुनना आपने है, चैनल आपकी मदद करेगा कैसे आपको प्रिपरेशन करनी है. फिर काफ़ी लोगों के प्रश्न है नोटिफिकेशन के ऊपर, जो भी आपके प्रश्न है कमेंट कॉलम में डाल दीजिए. मैंने आपको सलाह दी है एक हफ्ता अभी आप एप्लीकेशन ना डालें, क्योंकि हर बार क्या होता है लोग जल्दबाजी में एप्लीकेशन डाल देते हैं, पहले दिन डाल देते हैं, गलतियां कर बैठते हैं, और फिर बाद में उनको रिवाइज एप्लीकेशन डालनी पड़ती है, उसमें दोबारा फीस देनी पड़ती है. इससे अगर आपको बचना है तो जो भी आपके मन में प्रश्न है वो कमेंट कॉलम में डालिए. और नोटिफिकेशन की जो डिटेल्स मैं डिस्कस करने वाला हूँ ड्यूरिंग द वीक, उन वीडियोस को ध्यान से देखें, क्योंकि नोटिफिकेशन ऐसा नहीं है जो मैं आधे घंटे में आपके साथ कवर कर सकता हूँ. पढ़ने के लिए टाइम चाहिए, उसमें चीज़ों को समझना पड़ेगा, जो लोग उसमें क्वेरीज करेंगे उसको समझना पड़ेगा, फिर हम धीरे धीरे उसको कवर करते हैं. और जो लोग समझदारी से इस चैनल को फॉलो करते हैं वो हमेशा विनर होते हैं. तो SBI PO का सातवां मॉक टेस्ट 2021 सीरीज का आज आप अटेम्प्ट करेंगे. बहुत ही बेहतरीन मॉक टेस्ट मैंने आपको सजेस्ट किया है, हज़ारों लोगों को फ़ायदा हो रहा है, और मुझे खुशी हो रही है कि जो लोग मेरा कहना मान के इस मॉक टेस्ट को यूज़ कर रहे हैं उनमें निरंतर इम्प्रूवमेंट आ रही है, और वो स्क्रीनशॉट्स मुझे भेजते हैं कि सर देखो मैं कहाँ से कहाँ पहुँच गया. हज़ारों लोगों की सिलेक्शन हो चुकी है ऑलरेडी. तो यदि आपने अभी तक मॉक टेस्ट नहीं लिया है, आपको ये मॉक टेस्ट ज़रूर लेना चाहिए, और इससे जिस तरीके से आपको बताया जा रहा है उस तरीके से तैयारी शुरू करिए, आप में इम्प्रूवमेंट ज़रूर आएगी. एक टफ कॉम्पिटिशन है ये, मगर अगर हम सिस्टमेटिक चलते हैं तो कामयाबी पा सकते हैं. हर साल सैकड़ों की तादाद में हमारे चैनल सब्सक्राइबर कामयाब हो रहे हैं, उनकी सक्सेस स्टोरीज भी चैनल पे उपलब्ध हैं. तो अब आपने ये मॉक टेस्ट अटेम्प्ट कर लिया, आपको पता लग गया कहाँ पर आप वीक हैं, वीक एरिया को आप नोट कर लीजिए. अब आपने क्या करना है, एक टाइम टेबल बनाना है जिसको हम बोलते हैं परफेक्ट टाइम टेबल. ये टाइम टेबल कैसे बनेगा इस पर वीडियो है, ये वीडियो मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पर आपको दे दी है. टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, उस लिंक से उस चैनल पे चले जाएं, या टेलीग्राम पे जाके टाइप कर लें अनिल अग्रवाल चैनल. 27,400 से अधिक मेंबर वाला जो चैनल है वो जेन्युइन चैनल है, उसको आप ज्वाइन कर लीजिए. वहाँ पर आपको ये वीडियो मिलेगी, रीजनिंग कैसे इम्प्रूव करनी है ये वीडियोज़ मिलेंगी, क्वांट कैसे इम्प्रूव करना है ये वीडियो मिलेगी, इंग्लिश कैसे इम्प्रूव करनी है ये वीडियो मिलेगी, और बैंकिंग करंट अफेयर की वीडियोस भी वहां पर मिलेंगी. साथ में बहुत सारी एक्सरसाइजेस भी मैंने वहां डाली है, एक एक्सरसाइज उसमें से चुन के आज आपको प्रैक्टिस कर लेनी है. इसके बाद आते हैं हम जनरल अवेयरनेस पे. करंट अफेयर बहुत क्रूशियल रोल अदा करता है हमारी सिलेक्शन में. इसका बहुत ही बेहतरीन सोर्स मैंने आपको बताया, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है. अभी जो SBI जूनियर एसोसिएट का एग्ज़ाम हुआ है उसमें भी हमारे जो कैंडिडेट जो इस सोर्स को यूज़ कर रहे थे काफ़ी क्वेश्चन अटैम्प्ट करने में कामयाब हुए. तो इस सोर्स को क्लिक करेंगे, एक ऐप पे पहुंचेंगे, ऐप को डाउनलोड करेंगे और करंट ईयर का प्लान ले लेंगे, कूपन कोड AA03 इस्तेमाल करेंगे, 10% आपको ऑफ मिल गया. अब काफ़ी लोग ये पूछते हैं सर कितनी करंट अफेयर करनी चाहिए, जितनी अधिक से अधिक आप करेंगे आपके लिए हितकारी है. पर यदि हम मान के चलें कि दिसंबर जनवरी में मेन होगा तो कम से कम जून या जुलाई से हमें ज़रूर कवर करनी चाहिए. वैसे तो हम पहले से तैयारी करते आ रहे हैं, जो लोग इस चैनल को फॉलो कर रहे हैं वो ऑलरेडी करंट अफेयर की अच्छी तैयारी कर रहे हैं, पर जो अभी कर रहे हैं उनको क्या करना चाहिए, पहले सितंबर कवर कर लीजिए, फिर
फिर अगस्त कवर कर लीजिए, फिर जुलाई कवर कर लीजिए, फिर जून कवर कर लीजिए और आगे के दिनों की साथ साथ करते चले जाएं। बैंकिंग करंट अफेयर पे मैंने आपको वीडियोस दी हुई हैं, उनको देख लीजिए। बैंकिंग फाइनेंशियल इकोनॉमिक अवेयरनेस के लिए भी एक प्लेलिस्ट है, इन वीडियोस को 10 या 15 वीडियोस रोज देख लीजिए। कुछ लोग प्री पास कर लेते हैं, मेन पास कर लेते हैं, इंटरव्यू में जाके अटक जाते हैं या ग्रुप डिस्कशन पे अटक जाते हैं। तो इंटरव्यू कैसे देना है इसकी भी वीडियोस हैं, वो भी मैंने आपको लिंक दे दिया डिस्क्रिप्शन में। जो अभी से इसकी तैयारी करना चाहें वो भी इन वीडियोस को देख के तैयारी कर सकते हैं। पर ये वही कैंडिडेट करें जो पिछले साल इंटरव्यू स्टेज तक पहुंचे हैं। यदि आप पिछली बार मेन पास नहीं कर पाए हैं या प्री पास नहीं कर पाए हैं या पहली बार दे रहे हैं, तो अभी आपको सिर्फ रिटर्न एग्जाम पर ही फोकस करना चाहिए। गॉड ब्लेस यू ऑल।